तो आपको भी खांसी ने परेशान कर दिया है तो कफ सिरप लेने से पहले ये 3 देसी नुस्खे यूज करके देखिए, आपको रिजल्ट जरूर मिलेंगे। नंबर 1, अदरक और शहद। सिंपली अदरक को कूट कूट के उसका जूस निकालो और उसको 1 चम्मच शहद के अंदर मिक्स कर दो और इसको पूरे दिन में आपको 2 से 3 बार लेना है और आपके गले को जरूर आराम मिलेगा। नंबर 2, गर्म पानी की भाप। आपको पानी गर्म करना है, उसमें अजवाइन डालना है और उसकी आपको भाप लेनी है। आपके जो नाक और गले में बलगम जम जाता है ये इजिली रिमूव हो जाएगा। नंबर 3, हल्दी वाला दूध। सिंपली रात को सोने से पहले 1 ग्लास गुनगुने दूध में हल्दी डाल के इसको मिक्स कर लीजिए। ये आपकी बॉडी को हील करेगा, साथ में आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाएगा। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो और अभी सब्सक्राइब करो।